वाह ये क्या रे? ट्रक, वाह उलने वाला ट्रक। वाह ओहो, ये तो उललता भी है। ये क्या मिक्सर, ये क्या रे? जेसीबी, अरे वो भी जेसीबी, वो भी जेसीबी। बेन टेन, ओहो ये बहुत बड़ी वाली जेसीबी। ओ नो नो नो, आज आपको सबसे बढ़िया चीज़ दिखाने वाला हूँ। ये देखिए बेन टेन, वाह सफारी, बस पिका, वाह वो भी बस। अरे बहुत बड़ा ट्रक, चलो सब इनको चलाते हैं। और ये देखो सबसे बड़ी चीज़, सबसे मस्त चीज़। वाह एक ड्राइवर भैया चलाओ इसको, चलाओ इस गाड़ी को, चलाओ, बैठो बैठो, हाँ चलाओ इसको। हाँ वाह, वाह ले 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 ले। आगे चलो आगे चलो, आगे चलो आगे चलो, आगे चलो आगे चलो, आगे चलो, वाह वाह। अरे ये देखो ये देखो, जी दी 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 दी। वाह ओ नो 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 नो, ये जेसीबी है, वाह ये जेसीबी, वाह। ये देखो रे पिकअप कैसी उबर हुई हुई हुई। ओयो यो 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 यो, टेम्पो में लग गए। अरे टेम्पो में क्या पड़ा रे? वाह ओ नो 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 नो। ट्रक भैया आ जाओ आ जाओ, ओ नो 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 नो, वाह।